जबान का जख्म एक बादशाह कैसी जंगल में अकेला जा रहा था कि अचानक इसे शेर ने आ लिया मगर इत्तेफाक से कोई किसान भी उसी वक्त आ निकला जिसके एक हाथ में तो टेढ़ी तिरछी लकड़ी थी और दूसरे में दरांती। और दूसरे शेर बादशाह पर हमला करने ही को था कि किसान ने फुर्ती से टेढ़ी लकड़ी इसके गिले में विने के हाथ की दरांती से पेट चाक कर दिया जिससे बादशाह की जान बच गई और शेर मारा गया बादशाह ने किसान को इस इमदाद के सिले में गांव की नंबरदारी के साथ बहुत सी जमीन भी फरमा दी और कहा कि हर एक त्यौहार के मौके पर हमारे यहाँ दोस्तों रिश्तादारों की जो खास दावत होती है इसमें तुम भी आया करो कि तुम भी अब मेरे सच्चे दोस्त हो थोड़े दिनों में बादशाह के यहां दावत हुई तो किसान भी आए मगर अव्वल तो उसके कपड़े मोटे झूठे थे दूसरे बादशाहों के पास अलिफाटेनी बैठने का अदब व सलीका भी न जानता था इससे कई गलतियाँ हुई खाना आया तो ये बादशाह के साथ ही खाने को बैठ गया बादशाह ने नाराज होकर कहा तुम बड़े गनवार आदमी हो छोटे बड़े की तमीज़ नहीं कर सकते बेहतर यही है कि इसी वक्त अलफाटे जाओ किसान शर्मिंदा होकर चला आया और कई साल तक बादशाह के पास न गया एक दिन बादशाह गाड़ी पर सवार एक तनपेल पर जा रहा था कि एक तरफ़ से गाड़ी का पहिया निकल गया और अगर उसी वक्त सहारा देकर उसकी ऊंचाई दूसरे पीते के बराबर न कर दी जाती तो ज़रूर था कि बादशाह दरिया में गिर जाता हिन इत्तफ़ाक़ कहो या तकदीर के यही किसान इस वक्त भी वहां मौजूद था उसने बेहतर निकलते ही गाड़ी को अपने बाजू पर संभालकर गिरने से बचा लिया बादशाह किसान की इस दोबारा खिदमत से इस कदर खुशनूद हुआ कि अपने साथ ले जाके कई दिन मेहमान रखा और चलते वक्त बहुत सा इनाम देकर हमेशा आने की ताक़ीद कर दी किसान ने कहा बादशाह सलामत मैंने दो दफा हुजूर की जान बचाई है अब हुजूर भी एक मेरा कहा मान ले कि मेरी पेशानी में दर्द है और उसका मोहकमी इलाज ये है कि आप एक तलवार का हाथ मार दें इसमें अगर हड्डी भी टूट जाए तो कोई खौफ नहीं मैं चंद दिन में अच्छा हो जाऊंगा मगर ये दर्द जाता रहेगा छह बादशाह पहले तो हरगिज़ मानता ना था मगर किसान के सख्त इसरार करने और जोर देने पर आखिर उसने तलवार का हाथ मार ही दिया जिससे एक इंच गहरा जख्म पड़ गया किसान जख्म खाकर घर को चला गया और चंद रोज में मामूली इलाज से जख्म भी अच्छा हो मगर जब कुछ दिन बाद बादशाह ने इसे अपने पास बुला के हाल पूछा तो किसान ने अर्ज की बादशाह सलामत हुजूर मुलाहजे फरमाले के खुदा के फजल से तलवार के ज़ख़्म का आब निशान तक नहीं रहा मगर पहली दावत में मैं हुज़ूर सारी के बदतमीज़ गनवार कहने और निकाल देने का जख़्म अब तक मेरे दिल पर वैसे का वैसा हरा है ये सुनकर बादशाह ने गर्दन झुका ली और किया बेशक तुम पीछे हो मैं ही गलती इस तहूल को भूल किया से दानाओं के इस कौल को भूल गया था कि तलवार का जख्म भर जाता है मगर जबान का नहीं भरता भाइयों बहनों कैसा लगा हमारा प्रोग्राम और भी अच्छे प्रोग्राम देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब शेयर और लाइक करके सपोर्ट करें दोस्तों एक लाख सब्सक्राइबर करने की मेहरबानी करें प्लीज